हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। एक वीडियो और ले आए हैं आज आपके लिए। तो काफ़ी सारे लोगों ने हमें मैसेज करा कि उन्होंने बताया हमें कि रेड बैज मशीन ऑलरेडी उनके पास है, लेकिन उससे बैजेस तो अच्छे से बन जाते हैं, लेकिन ये फ्रिज मैग्नेट्स बनाते हैं या किचन्स बनाते हैं तो समटाइम्स प्रॉब्लम होती है। तो उसका सॉल्यूशन ले आए हैं। ये रिंग होता है एक, इसको रिंग को लगा देते हैं। क्या होता है, कुछ मशीन्स में बी साइड मोल्ड जो है वो थोड़ा डीप होता है, तो सेकंड पीस जो रखते हैं उसको लिफ्ट करने की ज़रूरत होती है। तो वो वैसे हम एक्रेलिक से भी बना सकते हैं, लेकिन ये रेडीमेड भी रिंग हमारे पास मिल जाएगा। एक पीस आपको बना के भी दिखा देते हैं कि किस तरह से क्या प्रॉब्लम आता है। ये देखिए, बी साइड पे अब ये कॉइन मैग्नेट का बैक पीस रखेंगे। अब ये ऊपर थोड़ा सा ऊपर आ गया है, 1 mm तक ये उठ गया है, तो अब पीस बिल्कुल परफेक्टली बन के निकलेगा इसमें से। तो बाकी मशीन्स वगैरह हमारे पास सब साइजेस की अवेलेबल है, रॉ मटेरियल सब अवेलेबल है। ये देखिए कितना बढ़िया बन के आया है। तो कुछ भी इंक्वायर करना हो, कुछ ऑर्डर करना हो तो कॉल मैसेज करते रहें और मैग्नेट मैटर्स को फॉलो करें। थैंक यू सो मच।